दोस्तों, बदलते मौसम के साथ ही सर्दी खांसी और जुकाम होने की समस्या आम बात है। इसके चलते गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी बढ़ जाती है। दोस्तों, खांसी जुकाम किसी भी मौसम में आपको हो सकता है, लेकिन इन छोटी समस्याओं के लिए हर बार डॉक्टर के पास जाना जरूरी नहीं है। लेकिन दोस्तों, इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम इसे इग्नोर करें, क्योंकि ये किसी भी बड़ी प्रॉब्लम की स्टार्टिंग हो सकती है। क्योंकि दोस्तों, ज्यादातर रेस्पिरेटरी रिलेटेड डिजीज में सबसे पहला कॉमन सिम्टम खांसी देखा जाता है। दोस्तों, जैसा कि हम हर वीक डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स के लिए मेडिसिन लेकर आते हैं, तो दोस्तों आज हम इस वीक लेके आए हैं आपके लिए यूनानी मेडिसिन में यूज होने वाले 5 कफ सिरप। क्योंकि कफ सिरप को बहुत सारी कंपनीज मैन्युफैक्चर करती हैं, लेकिन इनमें से अपने लिए एक बेस्ट सिरप को चूज करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। ऐसे में आज हम लेकर आए हैं आपके लिए 5 कप सिरप का कंपैरिजन, जिसे देखने के बाद आप अपने लिए बेस्ट प्रोडक्ट को चूज कर पाएंगे। तो अगर आप भी हमारे इन प्रोडक्ट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। तो दोस्तों, यहाँ पे हम बात करते हैं 5 ऐसी कंपनीज की जो कि अलग अलग नाम से इन कफ सिरप को बनाती है। उसमें दोस्तों हमारी पहली कंपनी है हमदर्द, जो कि बनाती है जोशीना सिरप। दूसरी है रेक्स, जो कि बनाती है कैफोरेक्स। तीसरी कंपनी है डेल्वी नेचुरल्स, जो कि बनाती है नेचुरल्स कुफनो सिरप। चौथी कंपनी है एएमयू दवाखाना, जो कि बनाती है शरबत नजला। पांचवी कंपनी है मेडिसिन, जो कि बनाती है जोंडिला फोर्ट सिरप। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके रेट और क्वांटिटी की। तो हमदर्द का कप सिरप आपको 69 रुपीज में 100 ml का मिलता है। रेक्स का कप सिरप मिलता है आपको 57 रुपीज में 100 ml का। डेल्वी नेचुरल्स का आपको 88 रुपीज में 100 ml सिरप मिलता है। इसके बाद आती है एमयू दवाखाना, जो कि आपको 106 रुपीज में 200 ml का सिरप प्रोवाइड करती है। और मेडिसिन था आपको 120 रुपीज में 120 ml का सिरप प्रोवाइड करता है। दोस्तों, अगर हम बात करें इनकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की, तो हमदर्द को बनाती है हमदर्द लेबोरेटरीज इंडिया। रेक्स को बनाती है रेक्स रेमेडीज प्राइवेट लिमिटेड। डेल्वी को बनाती है डेल्वी नेचुरल्स। और दवाखाना को बनाती है दवाखाना टिबिया कॉलेज। मेडिसिन को बनाती है मेडिसिन केमिकल्स प्राइवेट लिमिटेड। दोस्तों, अगर हम बात करें इस दवाई में यूज होने वाले इंग्रेडिएंट्स की, तो इसमें यूज होते हैं तुलसी, मुलेठी, अमलतास, उनब, सब्स्तान, अवरेशम मुकर्रस, अजवाइन देसी, अलसी, गुले सुर्ख, कार्डुस मैरियनस, कैरिका पपाया एंड मिरिका सेरिफेरा। तो दोस्तों, ये काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स इस दवाई में यूज़ होते हैं। दोस्तों, अगर आप इस प्रोडक्ट को, इस दवाई को परचेस करना चाहते हैं तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, या फिर ऑनलाइन आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग इसे परचेस कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें इस दवाई की डोज के बारे में, तो सबसे पहले अगर हम एडल्ट्स की बात करें तो उनको 20 ml का फॉर्मुलेशन लेना है, सुबह यानी कि मॉर्निंग और इवनिंग में 2 बार बिना पानी के। अगर हम बच्चों की बात करें तो उनको 10 ml लेना है बिना पानी के, दिन में 3 बार। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस दवाई के बेनिफिट्स के बारे में। तो ये दवाई सामान्य सर्दी और खांसी को रोकने में आपकी मदद करती है। ये दवाई गले की जलन और खराश को कम करने में मदद करती है। ये कफ को बाहर निकालने में भी काफी ज्यादा हेल्पफुल है। जोशीना सिरप छाती में जमाव को साफ करने में मदद करता है और आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक को आसान बनाता है। ये सर्दियों में देखभाल प्रदान करता है और आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ये दवाई इन्फ्लुएंजा और सर्दी के उपचार में काफी इफेक्टिवली यूज की जाती है। दोस्तों, इस दवाई में एंटी इन्फ्लेमेटरी और डीकंजेस्टेंट प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जो कि आपके गले और आपके अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक से म्यूकस को बाहर निकालने में मदद करते हैं। दोस्तों, इस दवाई में नेचुरल एंटी एलर्जिक गुण पाए जाते हैं, जो कि आपके नाक में जमा हुए कंजेशन को, स्नीजिंग को और ब्रोंकियल कंजेशन से आपको छुटकारा दिलाते हैं। इसके अलावा ये इन्फ्लुएंजा, सर्दी और हल्के बुखार के लिए भी उपयोगी है। ये टॉनिक लीवर रिलेटेड डिसऑर्डर्स में उपयोगी है। ये आपके लीवर और डाइजेस्टिव सिस्टम की हेल्थ को सपोर्ट करती है। इसके अलावा ये इंडाइजेशन से आपको राहत दिलाती है और आपकी भूख को बढ़ाने में भी उपयोगी है। बेसिकली दोस्तों, कई सारे गुण इस दवाई में पाए जाते हैं। अब दोस्तों, लास्ट में हम बात करते हैं इस दवाई के प्रिकॉशंस की। तो ये दवाई बच्चों, प्रेग्नेंट महिलाओं और लैक्टेटिंग मदर्स को नहीं लेनी चाहिए। इसकी ओवरडोज लेने से बचना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसके कुछ खतरनाक साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। इस दवाई को एक प्रिस्क्राइब डोज में ही लेना चाहिए और लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए ही आपको इसे यूज करना चाहिए।
इस दवाई को बच्चों की पहुंच से दूर रखें और दवाई लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कुछ यूनानी कफ सिरप्स के बारे में। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई टॉपिक है, तो आप उस पे हमें कमेंट कर सकते हैं। हम उस पे भी वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।